जनाब मुल्तान रोड लाहौर का एक बड़ा फेमस फूड पॉइंट था जिनमें गलती नल और मुझे थोड़ा सा पसंद भी ज़्यादा, 2 से ज़्यादा वीलॉग बना बैठा। काफ़ी ऑब्जेक्शन लोगों ने पॉइंट आउट किया कि जी आपका कोई तासुब लगता है, कोई ताटी खास तासुब भाई है, उसका खाना चंगा है। तो उन्होंने मुझे 2-3 रेस्टोरेंट बताया कि वो भी वहाँ पे, आप उनकी तरफ तवज्जो क्यों नहीं फरमाते। लो सर खादिम हाज़िर हैं, आज उत्थे भी हैं एवरन्यू स्टूडियो के बिल्कुल सामने, बिल्कुल मेरे लिए बिल्कुल नया पॉइंट, छोटा जा ढाबा नुमा होटल बाबर रेस्टोरेंट। तो जिथे ढाबा उत्थे बाबा, आओ आज ज़रा बाबर रेस्टोरेंट को कवर करते हैं। मुल्तान रोड लाहौर, बिल्कुल सामने जो है एवरन्यू स्टूडियो, और ये रहा हमारा वन एंड ओनली, पता नहीं हम वन एंड ओनली है लाहौर के और भी ने, एक होंदा सी मेरे ख्याल फरीदकोट हाउस की तरफ ही होंदा सी बाबर रेस्टोरेंट। लो जी एन कवर करने हैं बाबर रेस्टोरेंट ऑन योर डिमांड बिकॉज यू आस्क। चलो ज़रा अंदर बाहर वाला सेटअप जो है कढ़ाइयाँ सजियाँ पईयाँ ने, अंदर चल के देखने हैं ज़रा। अच्छा जी फ्रंट सेटअप सारा कढ़ाइयों का, बारबेक्यू है तो मतलब, और रात की कढ़ाइयाँ से सब्ज़ मिर्च दड़ कटी जा रही है। अच्छा जी आ जाओ, दोपहर को जो है वो सिस्टम सर साढ़ा है वाला। फिर अंदरों आगे देखिए सर अस्सलाम वालेकुम। लो सर ज़रा देखिए कि आज इन्हें को है की ओहो हो, हर ढाबे की शान ये है दाल माश मेरी जान। उथे लोबी वोबी है, चावल भी पे ने। आओ सर ये तो पोटा कले जी। और यहाँ का सुना यही है, क्यों भाई साहब आप बता रहे हैं कि यहाँ का जो मशहूर चीज़ें हैं जो ज़रूर टेस्ट करनी चाहिए, वो एक तुसी दसिए जी कि यह दाल ते दूसरा चिकन कौरमा ओजड़ी किथे है। अच्छा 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 चलो अद्धा गलत दिन हो गया। अच्छा जी वो करेले दाल क्या बात है भी चख लांगे, लेकिन मेन फोकस रहता है सर जी फिर सन जो चिकन कौरमा है ना कोई लैग पीस के नाल ते ताड़ी जी स्पैशल दाल है, चाहे वो मुर्गे वाली है जो बगैर मुर्गे वाली है। ज़रा सर असी बहने हैं, आ जाओ ज़रा आओ जैसे माशाल्लाह प्रॉपर सिटिंग है, काफ़ी सिटिंग है। उत्ते हॉल भी नज़र आता पे। Within no minutes here comes our food, quite good looking चिकन कौरमा, दानेदार सलाद, एक कड़ी पकौड़ा और वो दाल। आ जाओ सरकार रखो आ जाओ। शक्ल से तो इंटरेस्टिंग लग रहा है। और बैठ के खाने का सबसे बड़ा फ़ायदा है कि खाना 3 मिनट तैयार होता ना, सर्व करना जल्दी होता। अच्छा यह जी चीज़ है ना मेन जहाँ चखनी है, मैं चने की दाल ते ऊपर ए भी ले आओ सर। लेकिन आपके लिए मैंने ये देख लिया कितना सारा ही मेन्यू मंगा देता है। ये है जी करेले दाल, ये इन्हें खाली दाल चने की, स्पाइस लेवल काफ़ी आई है। कड़ी पकौड़ा और ये ज़रा देखिए बहुत चटपटा पकौड़ा, हो इंतहाई चटपटी कड़ी। इस ज़्यादा चटपटी कड़ी मैंने नहीं खाई। ओ सर मेन जड़ा साडा अज की डिश है वो है चिकन दानेदार भुना चिकन या कौरमा। इवन दो कि चिकन है तो ब्रायलर, लेकिन वो ढाबा स्टाइल जो भुना दानेदार सा होता है ना वो है। आज चलो जी बिस्मिल्लाह करिए ज़रा इन सब डिशों में से फिरोफा शो स्टॉपर, स्टार ऑफ द शो, ये भुना हुआ चिकन मसाला कह लें, भुना चिकन कह लें, कौरमा नहीं है इसलिए भुना है। और मेरे हिसाब से स्टैंडर्ड से जो ढाबा फूड का म्यार होता है लाइन A1 क्लोज का होता है। खाइए गला पका प्रॉपर, और मुझे लगता है ये पहले फ्राई हुआ, पहले चिकन को फ्राई किया गया, उसके बाद जो है इसका मसाला बनाया गया। बस ये रही जनाब इनकी चने की दाल, ज़रा रोटी भी सी लगती है, डिफरेंट सी है, बस दानेदार नहीं है।
हरी मज़ेदार, मज़ेदार, फर्स्ट क्लास। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, करेले। पहली दफ़ा मैं करेले जोड़े ना गोश्त या कीमे के बगैर खान लगा कि दाल के नाल। ये पंजाबी की, लाहौर में हमारी पंजाब की डिश है। करेलों का भरपूर टेस्ट। हम खाना मंगाइए, हम थोड़ा जहा रायता खाइए, खाना मंगाइए और फिर आपको देते हैं पूरा रिव्यू। टू गुड। जो खाना मेन्यू लो, स्क्रीनशॉट लवो या रट्टा मारो या जो मर्जी करो या बार बार मोड़ के देखो। इधर भी कर बैठे, इधर है जी मेन काम है फॉर योर रिकॉर्ड। अच्छा जी, खाना हो गया ख़त्म। टू माई अटर सरप्राइज खाना तुम सारे ने देखा है ना कि छड़िया मैं कुछ नहीं सी। बिल कितना बढ़िया, एक बोतल भी नाल में टिकाई, पानी की बोतलें भी, सब कुछ डाल के कितना बढ़िया जी, 1270 रुपये। मैं 3 दफ़ा इससे पूछ चुका हूँ कि भाई बिल इतना ही है, कोई डिस्काउंट नहीं है। ये वाकई जनवा नहीं है, डिस्काउंट दिया है भाईजान। प्राइसेस आर सो इकनॉमिकल। और जो आपको मैं बता रहा हूँ कि इनका जो चिकन है, भुना हुआ चिकन एज अ मस्ट ट्राई काइंड ऑफ थिंग, वो नहीं मिस करना। बाकी चीज़ें भी अच्छी हैं, लेकिन जो भुना चिकन है उस्ताद जी ने बिल्कुल सही रिकमेंड किया। शुक्रिया उस्ताद जी, इधर नज़र मारो उस्ताद जी का सर, शुक्रिया। चिकन आपका बहुत मज़ेदार, मज़ा आ गया। ये जो फूड हंटिंग होती है ना, इसकी नेचर ही ऐसी है। इसमें मज़ा, इसमें थ्रिल यही है कि कभी आपका जो है, जो आपने रैंडम जो आप जाते हो किसी जगह, वो क्लिक कर जाता है, कोई चीज़ अच्छी तरह हो जाती है, कभी कभी बिल्कुल फेलियर हो जाता है। तो आज का ये फूड हंट है, अगर ये मैं ना खाता, और मैं अभी तक अफसोस हो रहा है कि मैंने अभी तक ये ट्राई क्यों नहीं किया था। सर जी, भुना चिकन खट्टे मीठे दानेदार प्याज़ों के मसाले में, प्योर ढाबा स्टाइल, बहुत अलग कड़क तंदूरी रोटी के साथ। मेरे ख्याल में सिर्फ खाली एक डिश भी हो इनकी और कोई चीज़ ना होना तो वर्थ विजिट है। लेकिन सर इस तरह ही घूमते फिरते मिलते मिलाते अगले किसी फूड पॉइंट पे आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह।